अस्सलाम वालेकुम। अम्मी जी की किचन में ये चिकन नेक्स बना रही हूँ। ये मैदे बना डाल ये चिकन पाउडर डाल रही हूँ। इस ऐसी चीज़ें डाल रही हूँ दूसरी। काली मिर्च डाल रही हूँ। ये ऑयल डाल रही हूँ 2 ये अंडा डाल रही हूँ। पानी डाल रही हूँ। ये 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर के मिला रही हूँ। ये चिकन उबला हुआ डाल रही हूँ। दूसरे मसाले डाल रही हूँ। ये जीरा, धनिया पाउडर, काली मिर्च डाल रही हूँ। आलू भी मिक्स कर रही हूँ। ऐसा उसकी पट्टियाँ बनाऊँगी। ये पका रही हूँ। ये बीच में 2 चम्मच मसाले के डाल रही हूँ। ये इसे घोल लगा रही हूँ आटे का। तेल में पका रही हूँ इसे। ये बन के तैयार हो गए हैं सारे।